हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हाई लेवल कंप्यूटिंग। मेरा नाम नटराज है। दोस्तों आज हम आए हैं सिरले वाटरफॉल्स देखने के लिए। तो फिर चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, ये देखेंगे कि कैसा है ये सिरले वाटरफॉल्स। दोस्तों सिरले फॉल्स एक ऐसी जगह पे है जहां आपको चारों तरफ हरे भरे जंगल ही दिखाई देंगे और आपको फॉल्स तक जाने में बहुत मजा आ जाएगा। दोस्तों यल्लापुर एक ऐसा प्लेस है जिसके आसपास में बहुत सारे देखने लायक स्थल हैं। हमारे यूट्यूब चैनल में भी हमने यल्लापुर के कई सारे वाटरफॉल्स को दिखाने की कोशिश की है। वैसा ही एक सुंदर वाटरफॉल्स आपको यल्लापुर से अंकोला जाने वाले रोड में जो मिल जाता है उसका नाम है शिरले वाटरफॉल्स। जी हाँ दोस्तों, अब हम जहाँ पर जा रहे हैं उस वाटरफॉल्स का नाम है शिरले वाटरफॉल्स। दोस्तों इस वाटरफॉल्स तक जाना तो बहुत आसान है, फिर भी आपको 2 किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ सकता है, क्योंकि ये डिपेंड करता है आप 4 व्हीलर लेके आए हैं या फिर 2 व्हीलर लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग 4 व्हीलर लेके यहाँ पर आते हैं तो आपको 1-1.5 किलोमीटर पीछे ही गेट पर ही रोक दिया जाता है। आपको अपना 4 व्हीलर वहीं पे पार्क करके पैदल चलना होता है। या फिर आप लोग अगर 2 व्हीलर लेके आते हैं तो आपको बाइक ले जाने की इजाज़त है। इसका रीज़न ये है कि दोस्तों जो मेन गेट से कॉन्क्रीट रोड बना है उस पर भारी गाड़ियाँ चल नहीं सकती, इसलिए 4 व्हीलर्स को बाहर ही रोक दिया जाता है। अगर आप लोग बाइक ही लेके आते हैं तो भी आपको बाइक रख के करीब आधा किलोमीटर तक पैदल चल के जाना होगा। दोस्तों देखिए दोस्तों, अब भी हमें नहीं मिला है। अब देखेंगे कि कितने दूर पर ये शिरले फॉल्स है। चलिए दोस्तों ऐसे ही चलते हैं। हम चलते चलते इसका लोकेशन थोड़ा गूगल मैप में देख लेते हैं। दोस्तों ये जो शिरले फॉल्स है कर्नाटका राज्य के उत्तर कन्नड़ा जिले के यल्लापुर तालुक में है। तो फिर चलिए दोस्तों अब हम कर्नाटक में जूम करते हैं और वैसे हम उत्तर कन्नड़ में भी जूम करेंगे। देखिए दोस्तों अब हम कर्नाटक में जूम कर रहे हैं। देखिए दोस्तों अब हम उत्तर कन्नड़ में भी जूम कर चुके हैं। आप यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ये यल्लापुर है और यहाँ पर शिरले वाटरफॉल्स। ये वाटरफॉल्स यल्लापुर से अंकोला जाने वाले रोड में आपको मिल जाता है और ये यल्लापुर से करीब 12.9 किलोमीटर की दूरी पर है। चलिए फिर से थोड़ा जूम कर लेते हैं। देखिए यही शिरले वाटरफॉल्स है। देखिए दोस्तों यल्लापुर से अंकोला रोड में ट्रैवल करते ही हमें अरबैल घाटी में लेफ्ट साइड में शिरले बस स्टॉप मिल जाता है और आपको यहाँ पे शिरले फॉल्स को पॉइंट करते हुए एक बोर्ड भी दिखाई देगा और यहाँ पर एक गेट भी है। आपको यहाँ पर टिकट लेना होता है। अगर आप 4 व्हीलर लेके आते हैं तो आपको यहीं पर पार्क करना होगा। अगर आपके पास 2 व्हीलर है तो आप अंदर जा सकते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको 1-1.5 किलोमीटर पैदल चलना बच जाएगा। देखिए दोस्तों अब हम चलते चलते वाटरफॉल्स के नज़दीक पहुंच चुके हैं। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रिज भी है। दोस्तों यहाँ पर देखिए शिरले फॉल्स कितना अच्छा दिख रहा है। चलिए अब हम थोड़ा नीचे जाने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं। दोस्तों ये जो शिरले फॉल्स है 2 हिस्सों में बटा हुआ है। ऊपर वाला पार्ट थोड़ा छोटा है और अब हम जो जा रहे हैं ये नीचे वाला पार्ट है, ये बहुत बड़ा है। दोस्तों इस वीडियो के आखिर में हम आपको ऊपर वाला पार्ट भी दिखाएंगे। दोस्तों इस फॉल्स को उतरते वक्त आपको थोड़ा सावधानी से उतरना होगा, क्योंकि यहाँ पर फिसलन होता है और पत्थर भी कहीं कहीं पे गिर जाते हैं। दोस्तों इस वाटरफॉल्स का टाइमिंग भी है, सुबह से लेकर शाम 5 बजे तक यहाँ पर विजिटर्स को अलाउ है। इसलिए वॉचमैन टिकट देते वक्त ही लोगों से टाइमिंग के बारे में बता देता है। दोस्तों इस जगह पे हर कोई विजिट कर सकता है, चाहे तो आप अपने फैमिली को भी साथ में लेके आ सकते हैं। ये उतना डरावना जंगल भी नहीं है। यहाँ पर एक घर और सुपारी के बगीचे भी हैं। दोस्तों देखिए दोस्तों अब हम शिरले वाटरफॉल्स तक आ चुके हैं। क्योंकि यहाँ से कितना अच्छा नज़ारा दिख रहा है। चलिए तो नज़दीक में जाके आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों सामने से ये वाटरफॉल्स किस तरह से दिख रहा है। यहाँ पर दोस्तों बारिश के सीजन से लेके करीब फरवरी तक पूरा पानी रहता है। दोस्तों हाँ, आप बाद में भी ज़रूर विजिट कर सकते हैं, पर पानी का मात्रा थोड़ा कम हो जाएगा। दोस्तों एक बात आपको ध्यान में रखना होगा, यहाँ पर पूरी जगह पे पत्थर ही पत्थर है। आप जहाँ पर भी पैर रखोगे वहाँ पर बहुत फिसलन होता है, इसलिए आपको पानी में उतरना रिकमेंडेड नहीं है। आप इस वाटरफॉल्स को दूर से ही खड़े होकर देखेंगे तो अच्छा होगा। दोस्तों कई सारे लोग इस तरह के जगहों पे बेफिक्री से सेल्फी लेते रहते हैं। दोस्तों आप लोग ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि कई सारे हादसे इस जगह पे भी हो चुके हैं। बारिश के सीज़न में इस वाटरफॉल्स में उतरना बहुत डेंजरस होता है। हाँ, गर्मी के सीज़न में तो बहुत सारे लोग यहाँ पर उतर के नहाते हैं और स्विमिंग करते हैं। वैसे स्विमिंग करने के लिए यहाँ पर बहुत बड़ा जगह तो कहीं भी नहीं है, ऐसे ही उतर के आप लोग पानी में खेल सकते हैं। पर बारिश के सीज़न में ऐसा करना खतरों से खाली नहीं है। देखिए दोस्तों आज भी कई सारे लोग यहाँ पर आए हैं और वहाँ पर पानी में खेल रहे हैं।
दोस्तों फिलहाल के लिए तो ये जगह बहुत क्लीन है। आप लोगों से हम ये विनती करते हैं कि आप लोग यहाँ पर प्लास्टिक वगैरह फेंक के गंदगी ना फैलाएं, क्योंकि नीचे जो घर के लोग हैं वो इसी पानी को पीने के लिए यूज करते हैं। दोस्तों देखिए, आप वहाँ पर देख सकते हैं सुपारी के बगीचे हैं वहाँ पे। इस फॉल्स के नीचे और ऊपर भी आप लोग सुपारी के बगीचे देख सकते हैं। दोस्तों इस तरह के कई वाटरफॉल्स हमारे चैनल पे लिस्टेड है। अगर आप लोग उन सभी प्लेसेस को विजिट करना चाहते हैं तो हमने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डाला है, आप उसे देख के हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम आपको गाड़ी का, खाने पीने का और रहने का भी इंतज़ाम करा देंगे। ये रहा दोस्तों सिरले फॉल्स का निचले वाला हिस्सा। दोस्तों अब हम थोड़ा ऊपर वाले हिस्से की तरफ जाते हैं। जिस ब्रिज को हम क्रॉस करके आए थे उसी ब्रिज में हम वापस जाते वक्त राइट साइड में जाएंगे तो हमें सिरले फॉल्स का ऊपर वाला हिस्सा मिल जाता है। दोस्तों कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा, और आप लोग हमारे चैनल पे नए नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों इस वीडियो को भी अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।